यहाँ ये वेटर कस्टमर का ऑर्डर लेकर आता है। तभी फोन निकालते वक्त लड़के का पर्स नीचे गिर जाता है। तभी वेटर चुपचाप पर्स को उठा लेता है। तब लड़का बोलता, क्या उठाया नीचे से? तब वेटर घबराते हुए कहता, कुछ नहीं, वो आपका जूता उल्टा था, उसी को सीधा किया है। फिर लड़का इससे कोल्ड ड्रिंक लाने को कहता है। फिर ये यहाँ आकर जैसे ही पर्स खोलता कि तभी मालिक आकर पूछता, कस्टमर का ऑर्डर दे आया? तब ये कहता, हाँ दे आया। अब उन्होंने कोल्ड ड्रिंक मंगाई है। तब मालिक इसे कोल्ड ड्रिंक देता है तो ये ले जाकर कस्टमर को दे देता है। फिर कस्टमर कोल्ड ड्रिंक्स पीते पीते मछली के बारे में पूछा और जाकर 5 किलो का मछली भी ले लेता है। फिर पैसे देने के लिए जेब में हाथ डाला तो देखता पर्स गायब है। फिर वेटर से कहता, अंकल लगता है मेरा पर्स कहीं गिर गया, उसमें पूरा 20,000 रुपए था। फिर वेटर कहता, बेटा कोई बात नहीं, आप जाए, आपका बिल में दे दूंगा। फिर कस्टमर यहाँ से चले जाते हैं। तो अब जो हुआ देखने से पहले आप इस छोटे भाई की वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर मौलवी पर्स खोल कर देखता तो वो खाली होता है।